इसके अलावा खांसी में यानी कफ में कुछ दवाएं बनी बनाई कॉम्बिनेशन में सिरप फॉर्म में भी उपलब्ध है। उनमें एक दवा है मेडिसिन कंपनी की कफीज। कफीज सिरप 5-5 ml दिन में 3 बार लेने से खांसी में काफ़ी राहत मिलती है। इसी के साथ एक दूसरी दवा आती है, वैक्सन कंपनी की है, कफ एड्स प्लस। यह खांसी में बहुत अच्छा काम करती है। यह दवा भी 5-5 ml दिन में 3 से 4 बार लेने से खांसी में काफ़ी राहत मिलती है।